इसमें कस्टमर का कहना था कि वॉश करते टाइम आवाज़ करता है और इसका जो स्पिन वाला है वो स्लो चलता है। तो चलिए हम इसको खोलते हैं। स्लिप कर रहा था इसलिए कपड़ा से इसको खींचते हैं। खींचने के बाद इसमें देखते हैं कि यह सिक्का फंसा हुआ है, कॉइन। उसके बाद ये कॉइन निकालने के बाद और देख लेते हैं कि इसमें और तो नहीं है। उसके बाद देखिए इसमें कितना डस्ट है, इसको साफ़ करके उसके बाद क्लीन करके इसको लगा देना है। और जो स्पिन वाला जो स्लो चल रहा था उसके लिए कैपेसिटर चेंज